इस धूप से कुछ हो ना हो, मेरी स्किन जरूर डैमेज हो रही है। तभी मैंने स्विच किया NV प्लस ग्लो सनस्क्रीन पर, जो कि SPF 50+ पार है। देखो कितना लाइट वेट है और इसकी फ्रेग्रेंस, ओ माय गॉड, आई एम इन लव विद दिस सनस्क्रीन। अच्छे से ब्लेंड भी हो जाता है, देखो। ना वाइट कास्ट छोड़ता है, ना चिपचिपा फील देता है, बस स्मूथ और नेचुरल ग्लो देता है। ये स्किन को हाइड्रेट भी रखता है और टैनिंग पिगमेंटेशन से प्रोटेक्ट भी। डेली वेयर हो या मेकअप बेस, इट जस्ट फिट्स परफेक्टली। प्रोटेक्शन भी, ग्लो भी, ब्यूटी विदाउट कॉम्प्रोमाइज विद NV प्लस ग्लो सनस्क्रीन। Comment for the links.